हेलो गाइस, आज हमारा पास आया है एक एक्सट्रीम 200 सीसी बाइक। इस बाइक का दिक्कत है इंजन लेके, तो इंजन का नॉइस कर रहा था घर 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 करके। तो हम लोग हेड खोला हूँ। हेड खोलने के बाद टाइमिंग चेन डालूंगा। टाइमिंग चेन डालने के बाद एक गाइड लगेगा। गाइड खराब हो चुका है, तो आप लोग को दिखाऊंगा कैसे खराब हुआ है गाइड। आप लोग जुड़े रहिए वीडियो में। देखिए गाइस, कितना ढील हो चुका है। और ये वाला सही है, लेकिन दोनों ही अच्छा से काम करने होगा और भाल्व डालने होगा। ये भाल्व कट गया है। दोनों भाल्व, टाइमिंग चेन और टेंशनर लगेगा इस गाड़ी पे, तो साउंड अच्छा हो जाएगा। तो घर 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 करके आवाज करेगा। टाइमिंग एडजस्ट करने के बाद भी आवाज करेगा। तो आप लोग सोच लेना, आप लोगों का गाड़ी का गाइड खराब हो चुका है भाल्व का। और टाइमिंग चेन खराब होने के बाद दोनों चीज अच्छे से चेकिंग करना। खराब होगा तो आप लोग चेंज करा देना, तो सही हो जाएगा। थैंक यू।